मैं उसे भूल गया था, फिर भी उसकी आवाज़ आ गई। उस रात जब मेरा फ़ोन बजा तब घड़ी में ठीक 12 बजे थे। मैं गहरी नींद में था, लेकिन जैसे ही फ़ोन उठाया दूसरी तरफ से जो आवाज़ आई उसे सुनकर मेरा पूरा शरीर कांप गया। कैसे हो आरव? बस इतना ही 2 शब्द। लेकिन उन 2 शब्दों ने मेरे 6 साल पुराने ज़ख्म फिर से खोल दिए, क्योंकि यह वही आवाज़ थी जिसे मैं अपनी ज़िंदगी से हमेशा के लिए खो चुका था। वही आवाज़ जिसे सुनने के लिए मैं कभी रात रात भर जागता था, और वही आवाज़ जिसे भूलने में मुझे पूरे 6 साल लग गए थे। मेरे हाथ कांपने लगे, मैं कुछ बोल नहीं पाया। दूसरी तरफ कुछ सेकंड तक खामोशी रही, फिर वह बोली, तुमने मुझे पहचान लिया ना? मेरे होठ सूख गए, दिल इतनी तेजी से धड़क रहा था जैसे सीने से बाहर निकल आएगा, क्योंकि वह काव्या थी जो मेरी पहली मोहब्बत थी। वह लड़की जिसने मुझे प्यार करना सिखाया था, और वही लड़की जिसने मुझे सबसे ज़्यादा दर्द दिया था। लेकिन समस्या यह थी कि 6 साल पहले वह अचानक मेरी ज़िंदगी से गायब हो गई, बिना कुछ बताए, बिना कोई वजह दिए। और आज इतने साल बाद उसका फ़ोन कैसे आ सकता था? मैंने काँपती आवाज़ में पूछा, काव्या? उधर से हल्की सी हंसी आई, वही पुरानी हंसी, वही हंसी जिसे सुनकर कभी मेरा पूरा दिन खूबसूरत हो जाता था। अच्छा लगा कि तुम अभी भी मेरी आवाज़ नहीं भूले। मेरी आंखों के सामने अतीत घूमने लगा, वह पहली मुलाकात, वह बारिश, वह कॉलेज की सीढ़ियाँ, वह मुस्कान, सब कुछ। लेकिन मैंने खुद को संभाला और पूछा, तुमने फ़ोन क्यों किया? कुछ सेकंड तक खामोशी रही, फिर उसने धीरे से कहा, क्योंकि मुझे तुमसे एक सच कहना है। मेरे दिल की धड़कन रुक सी गई। सच? कौन सा सच? 6 साल बाद, लेकिन इससे पहले कि मैं कुछ पूछ पाता कॉल कट गई। मैंने तुरंत वापस फ़ोन मिलाया, लेकिन नंबर बंद था। उस रात मेरी आंखों में नींद नहीं आई। मैं बार बार वही नंबर देखता रहा, बार बार वही आवाज़ याद आती रही, और हर बार दिल में एक ही सवाल उठता, आखिर 6 साल बाद ऐसा क्या हुआ था कि काव्या ने मुझे फ़ोन किया? 6 साल पहले मैं और काव्या एक ही कॉलेज में पढ़ते थे। वह मेरी ज़िंदगी का सबसे खूबसूरत हिस्सा थी। मैं साधारण लड़का था, वह बेहद खुशमिजाज लड़की थी। मुझे हमेशा लगता था कि वह मेरे जैसे इंसान को कभी पसंद नहीं करेगी, लेकिन ज़िंदगी ने मुझे गलत साबित कर दिया। धीरे धीरे हमारी दोस्ती हुई, फिर बातें शुरू हुई, फिर आदत, और फिर मोहब्बत। वह मेरे हर सपने में शामिल हो गई। मुझे लगता था कि अब ज़िंदगी में सब कुछ ठीक रहेगा, लेकिन ज़िंदगी को शायद कुछ और मंजूर था। एक दिन अचानक काव्या बोलने लगी। वह पहले जैसी नहीं रही। फ़ोन कम आने लगे, मुलाकातें कम होने लगी, और उसकी आंखों में अजीब सी उदासी रहने लगी। मैंने कई बार पूछा क्या हुआ, लेकिन हर बार वह मुस्कुरा देती, कुछ नहीं। और मैं उसकी बात मान लेता, क्योंकि प्यार अक्सर इंसान को अंधा बना देता है। फिर एक दिन वह अचानक गायब हो गई, ना फ़ोन, ना संदेश, ना कोई खबर, बस गायब। मैंने उसे हर जगह ढूंढा, उसके दोस्तों से पूछा, उसके घर गया, लेकिन कोई जवाब नहीं मिला। ऐसा लगा जैसे वह कभी थी ही नहीं, और धीरे धीरे मैं टूट गया। उस रात काव्या की आवाज़ सुनने के बाद पुरानी यादें फिर से जिंदा हो गई। अगले दिन मैं काम पर गया, लेकिन ध्यान कहीं नहीं था। शाम को घर लौटा और तभी दरवाजे पर दस्तक हुई। मैंने दरवाज़ा खोला, बाहर कोई नहीं था, सिर्फ एक छोटा सा लिफाफा पड़ा था। मैंने उसे उठाया, उस पर मेरा नाम लिखा था, और लिखावट काव्या की थी। मेरे हाथ कांपने लगे। मैंने जल्दी से लिफाफा खोला। अंदर एक पुरानी तस्वीर थी, मेरी और काव्या की, 6 साल पुरानी। लेकिन तस्वीर के पीछे कुछ लिखा था। मैंने पढ़ा, अगर सच जानना चाहते हो तो कल शाम 5 बजे उस जगह आना जहां हम पहली बार मिले थे। मेरी सांसें तेज हो गई। क्या काव्या सचमुच वापस आ गई थी, या कोई मजाक था? लेकिन दिल कह रहा था यह वही है। अगले दिन शाम 5 बजे मैं उसी जगह पहुंच गया। वही पुराना पार्क, वही बेंच, वही पेड़, सब कुछ वैसा ही था, बस वक्त बदल गया था। मैं वहां खड़ा इंतजार करता रहा, 5 मिनट, 10 मिनट, 20 मिनट, लेकिन काव्या नहीं आई। फिर अचानक मेरी नज़र बेंच पर रखी एक डायरी पर पड़ी। मैंने उसे उठाया, पहला पन्ना खोला, और जो लिखा था उसे पढ़कर मेरे पैरों तले जमीन खिसक गई। क्योंकि उस डायरी के पहले पन्ने पर लिखा था, आरव,
अगर तुम यह पढ़ रहे हो तो इसका मतलब है कि मैं तुम्हारे सामने आने की हिम्मत नहीं जुटा पाई। मेरे हाथ कांपने लगे। मैंने जल्दी जल्दी अगले पन्ने पलटे और तभी मुझे एक तस्वीर दिखाई दी। उस तस्वीर में काव्या थी, लेकिन उसके साथ एक आदमी भी खड़ा था। वह आदमी कौन था और सबसे बड़ी बात, तस्वीर के नीचे लिखा था, यही वह इंसान है जिसकी वजह से मुझे तुम्हें छोड़ना पड़ा। मेरी सांस अटक गई। मैंने घबरा कर अगला पन्ना पलटा, लेकिन वह सिर्फ एक लाइन लिखी थी, अगर तुम सच जानना चाहते हो तो पहले यह पता लगाओ कि यह आदमी कौन है। और उसी पल मेरे पीछे किसी के कदमों की आवाज़ आई। मैंने धीरे धीरे मुड़कर देखा और जो चेहरा मेरे सामने था उसे देखकर मेरे होश उड़ गए। मेरे पीछे कदमों की आवाज़ लगातार करीब आ रही थी। दिल इतनी तेजी से धड़क रहा था कि मुझे अपने कानों में उसकी आवाज़ सुनाई दे रही थी। मैंने धीरे से मुड़कर देखा और अगले ही पल मेरे पैरों तले जमीन खिसक गई, क्योंकि मेरे सामने खड़ा आदमी वही था जो उस तस्वीर में काव्या के साथ था। मैं कुछ सेकंड तक उसे देखता रह गया। वह लगभग मेरी उम्र का था। चेहरे पर अजीब सी गंभीरता थी, लेकिन उसकी आंखों में एक ऐसा दर्द था जिसे देखकर लग रहा था वह भी किसी बोझ के साथ जी रहा। उसने मेरी तरफ देखा और फिर बोला, तुम आरव हो ना? मैंने गुस्से में कहा, तुम कौन हो? उसने गहरी सांस ली, फिर बोला, मेरा नाम आदित्य है। यही नाम डायरी के एक पन्ने पर लिखा हुआ था। मेरी मुट्ठियां कस गई। तुम्हारी वजह से काव्या मेरी जिंदगी से चली गई थी। उसने कुछ सेकंड तक मेरी तरफ देखा, फिर सर झुका लिया और बोला, हाँ, लेकिन कहानी उतनी आसान नहीं है जितनी तुम समझ रहे हो। मेरे अंदर वर्षों का दर्द जमा था। मैं चीख पड़ा, तो फिर बताओ। आदित्य कुछ पल चुप रहा, फिर उसने अपने बैग से एक पुराना लिफाफा निकाला और मेरी तरफ बढ़ा दिया। यह काव्या ने मुझे 6 साल पहले दिया था। मेरे हाथ कांपने लगे। मैंने लिफाफा खोला। अंदर कई पत्र थे। पहले पत्र पर मेरा नाम लिखा था। मैंने पढ़ना शुरू किया, आरव, जब तुम यह पत्र पढ़ोगे तब शायद तुम मुझसे नफरत करते होगे, और सच कहूँ तो तुम्हें ऐसा ही करना चाहिए, क्योंकि मैं बिना बताए तुम्हारी जिंदगी से चली गई। लेकिन मैं चाहती हूँ कि तुम पूरा सच जानो। मेरा गला भर आया। मैं आगे पढ़ने लगा। जिस दिन मैंने तुमसे दूरी बनानी शुरू की थी, उस दिन मुझे पता चला था कि मेरे पापा पर बहुत बड़ा कर्ज है। घर टूटने की कगार पर था। माँ हर रात रोती थी और मैं पहली बार खुद को बेबस महसूस कर रही थी। मैं ध्यान से पढ़ता गया। उसी समय आदित्य हमारी जिंदगी में आया। वह मेरे पापा के एक पुराने दोस्त का बेटा था। वह हमारे परिवार की मदद की, लेकिन उस मदद की एक कीमत थी। मेरा दिल तेजी से धड़कने लगा। मैंने आगे पढ़ा। मुझे उसके साथ रिश्ता स्वीकार करना पड़ा। मेरे हाथ रुक गए। दिल के अंदर कुछ टूट गया। हालांकि 6 साल पहले जो शक मेरे मन में था, आज वही सच बनकर सामने था। लेकिन कहानी अभी खत्म नहीं हुई थी। मैंने आगे पढ़ा, आरव, अगर सिर्फ इतना होता तो मैं तुम्हें सब बता देती, लेकिन एक और बात थी, एक ऐसी बात जिसने मुझे मजबूर कर दिया कि मैं तुमसे हमेशा के लिए दूर हो जाऊं। अब मेरी सांसें तेज हो चुकी थी। मैंने जल्दी से अगला पन्ना पलटा, लेकिन पत्र वहीं खत्म हो गया। मैंने आदित्य की तरफ देखा। आगे क्या हुआ? आदित्य ने धीरे से कहा, बाकी बातें डायरी में है। मैंने तुरंत डायरी खोली। हर पन्ने के साथ ऐसा लग रहा था जैसे कोई पुराना जख्म फिर से खुल रहा हो। एक जगह काव्या ने लिखा था, मैं हर रात रोती हूँ क्योंकि जिस इंसान से प्यार करती हूँ उसे छोड़ रही हूँ, और जिस इंसान के साथ जिंदगी बिताने की बात हो रही है उसे कभी अपना नहीं मान पाऊंगी। मेरी आंखें नम हो गई। मैंने अगले पन्ने पलटे। फिर अचानक एक पन्ने पर सिर्फ एक तारीख लिखी थी, वही तारीख जिस दिन काव्या अचानक मेरी जिंदगी से गायब हुई थी। उस तारीख के नीचे लिखा था, आज मैंने आरव को आखिरी बार देखा। वह मुस्कुरा रहा था। उसे नहीं पता था कि मैं उसके जीवन से हमेशा के लिए जाने वाली हूँ। मैं पढ़ते पढ़ते रुक गया। दिल जैसे किसी ने जकड़ लिया। मैंने सर उठाकर आदित्य की तरफ देखा, और अगर वह मुझे इतना प्यार करती थी तो फिर चली क्यों गई? आदित्य की आंखें भर आई। उसने धीमे स्वर में कहा, क्योंकि उसने तुम्हें बचाया था। मैं सन्न रह गया। क्या मतलब? उसने जेब से एक और कागज निकाला और मेरे हाथ में रख दिया। वह एक पुरानी शिकायत की प्रति थी। मैंने पढ़ा,
और अगले ही पल मेरे होश उड़ गए। उसमें मेरा नाम लिखा था और नीचे कुछ ऐसे आरोप दर्ज थे जो मैंने कभी किए ही नहीं थे। मैं घबरा गया। यह क्या है? आदित्य बोला, 6 साल पहले कुछ लोगों ने तुम्हें फंसाने की योजना बनाई थी। मेरे पैरों में जैसे जान ही नहीं रही। क्या? हाँ, उसने आगे कहा। काव्या को इसके बारे में पता चल गया था। मैं स्तब्ध था। फिर उसे धमकी दी गई कि अगर उसने किसी को कुछ बताया तो सबसे पहले तुम्हें नुकसान पहुंचाया जाएगा। मेरे हाथ कांपने लगे। अब धीरे धीरे सारी बातें जुड़ने लगी। आदित्य तो बोला, उसने खुद को तुमसे दूर कर लिया ताकि लोग समझें कि तुम्हारा उससे कोई रिश्ता नहीं है। मेरी आंखों से आंसू बह निकले। 6 साल, पूरे 6 साल मैं उसे गलत समझता रहा। मैं सोचता रहा कि उसने मुझे धोखा दिया जबकि वह मेरी रक्षा कर रही थी। मेरे अंदर अपराध बोध का पहाड़ टूट पड़ा। मैंने कांपती आवाज में पूछा, वह अब कहाँ है? आदित्य चुप हो गया कुछ सेकंड तक। फिर उसने नजरें झुका ली। उसकी खामोशी ने मेरे अंदर डर भर दिया। मैंने फिर पूछा, काव्या कहाँ है? उसने धीरे से कहा, मुझे नहीं पता। मैं चौंक गया। क्या मतलब? उसने कहा, 3 साल पहले वह अचानक गायब हो गई। अब मेरी धड़कन फिर तेज हो गई। गायब? हाँ। तुमने उसे ढूंढा? नहीं, बहुत ढूंढा। फिर उसने मेरी तरफ देखा और बोला, बस एक चीज मिली थी। मैंने बेचैनी से पूछा, क्या? उसने अपने बैग से एक छोटी सी धातु की डब्बी निकाली। मैंने उसे खोला। अंदर एक पुरानी चांदी की अंगूठी थी। वही अंगूठी जो मैंने काव्या को हमारे रिश्ते के पहले साल में दी थी। मेरे हाथ कांप उठे, लेकिन अगले ही पल मेरी नज़र डिब्बी के अंदर रखे एक छोटे से कागज पर पड़ी। मैंने उसे खोला और जो लिखा था उसे पढ़कर मेरे पूरे शरीर में सिहरन दौड़ गई, क्योंकि उस पर सिर्फ एक लाइन लिखी थी, अगर आरव को यह अंगूठी मिले तो उसे कहना कि मैं अपना वादा निभाने वापस आऊंगी। मैं स्तब्ध रह गया क्योंकि मुझे अचानक वह वादे याद आ गया। वह बारिश वाली शाम जब काव्या ने मेरा हाथ पकड़कर कहा था, अगर कभी हम बिछड़ गए तो मैं एक दिन जरूर लौटूंगी। मेरी आंखों से लगातार आंसू बह रहे थे, लेकिन तभी मुझे उस कागज के पीछे कुछ और लिखा दिखाई दिया। मैंने उसे पलटा और अगले ही पल मेरे हाथ शून्य पड़ गए, क्योंकि पीछे एक पता लिखा था और उस पते के नीचे सिर्फ एक लाइन, सच यही खत्म नहीं होता आरव, असली कहानी यहाँ से शुरू होती है। मेरे और आदित्य के चेहरे के रंग उड़ चुका, क्योंकि वह पता उस घर का था जहाँ काव्या का कभी कोई संबंध ही नहीं था। और फिर सवाल उठता था, आखिर वह वहाँ क्या कर रही थी? और सबसे बड़ा सवाल, क्या काव्या सचमुच अभी जिंदा थी? जरूर। उस रात मैं बिल्कुल नहीं सो पाया। बार बार वही कागज मेरे हाथों में आ जाता। बार बार मैं उस पते को पढ़ता और हर बार दिल की धड़कनें तेज हो जाती। 6 साल पहले जिसने मेरी पूरी दुनिया बदल दी थी, क्या मैं सचमुच उसके आखिरी सच में को इतना करीब पहुंच चुका था? सुबह होती ही मैं उस पते की तरफ निकल पड़ा। आदित्य भी मेरे साथ था। पूरे रास्ते हम दोनों चुप रहे। हम दोनों के मन में सिर्फ एक सवाल था, क्या काव्या वहां होगी या वहां सिर्फ उसकी यादें हमारा इंतजार कर रही होंगी? करीब 2 घंटे बाद हम उस जगह पहुंचे। वह शहर से दूर एक पुराना और सुनसान मकान था। चारों तरफ अजीब सा सन्नाटा फैला हुआ था। ऐसा लग रहा था जैसे वर्षों से वहां कोई नहीं आया। मैं धीरे धीरे आगे बढ़ा। मुख्य दरवाजा आधा खुला हुआ था। दिल की धड़कनें लगातार बढ़ती जा रही थी। मैं अंदर गया। कमरे में हर तरफ धूल जमी हुई थी, लेकिन तभी मेरी नज़र एक चीज पर जाकर रुक गई। कमरे के बीच एक मेज रखी थी और मेज पर एक पुराना टेप रिकॉर्डर रखा हुआ था। उसके नीचे एक लिफाफा दबा था। लिफाफे पर मेरा नाम लिखा था, आरव। मेरे हाथ कांपने लगे। मैं धीरे से लिफाफा खोला। अंदर एक पत्र था। मैंने पढ़ना शुरू किया, आरव, अगर तुम यहाँ तक पहुँच गए हो तो इसका मतलब है कि आखिरकार तुम सच के दरवाजे तक आ गए। मुझे नहीं पता जब तुम यह पढ़ोगे तब मैं कहाँ होंगी, लेकिन मैं इतना जानती हूँ कि उस दिन तुम्हारी आंखों में आंसू जरूर होंगे और शायद मेरी तरह तुम्हारे दिल में भी हजारों अधूरे सवाल होंगे। मेरा गला भर आया। मैंने आगे पढ़ना जारी रखा। तुम हमेशा सोचते रहे कि मैंने तुम्हें छोड़ दिया, फिर तुम्हें लगा कि मैंने तुम्हें बचाने के लिए ऐसा किया, लेकिन सच इन दोनों से कहीं बड़ा। मैं तुम्हें छोड़कर नहीं गई थी। मैं तुम्हारे पास लौटना चाहती थी, हर दिन हर पल।
लेकिन जिंदगी ने मुझे वह मौका ही नहीं दिया। मेरी आंखों से आंसू टपकने लगे। मैंने कांपते हाथों से अगली पंक्तियां पढ़ी। जिस दिन मैं तुमसे दूर हुई उस दिन मैंने सोचा था कि कुछ महीनों बाद सब ठीक हो जाएगा, मैं वापस आ जाऊंगी, हम फिर से पहले जैसे हो जाएंगे। लेकिन समय बीतता गया, हालात बदलते गए और मैं हर बार तुमसे मिलने की हिम्मत हारती गई। मुझे डर था कि तुम मुझसे नफरत करते होगे, मुझे डर था कि तुम्हारी जिंदगी में कोई और आ चुका होगा, मुझे डर था कि शायद अब तुम्हें मेरी ज़रूरत नहीं होगी। मेरी बुढ़िया भीग गई, क्योंकि सच तो यह था कि इन 6 सालों में मैंने उसे कभी भुलाया ही नहीं था। मैंने आगे पढ़ा। फिर एक दिन मुझे पता चला कि तुम अब भी अकेले हो, तुम अब भी उसी पार्क में कभी कभी जाते हो, तुम अब भी मेरा नाम सुनकर चुप हो जाते हो। और उस दिन मुझे पहली बार लगा कि शायद मैं अभी भी तुम्हारे दिल में हूँ। मैं फूट फूट कर रोना चाहता था, लेकिन खुद को संभाल रहा था। आदित्य भी चुपचाप खड़ा था। मैंने पत्र आगे पढ़ा। तुम सोच रहे होगे कि मैंने अचानक तुम्हें फोन क्यों किया, क्योंकि मैं तुम्हें एक आखिरी बात बताना चाहती थी, वह बात जो मैंने कभी किसी को नहीं बताई। मेरे हाथ कांप गए, दिल जैसे एक पल के लिए रुक गया। मैंने जल्दी से अगली पंक्तियां पढ़ी। यारो, तुम मेरी जिंदगी की सबसे खूबसूरत कहानी थे, लेकिन तुम मेरी पूरी जिंदगी नहीं थे, क्योंकि जिंदगी सिर्फ प्यार से नहीं चलती, जिंदगी जिम्मेदारियों से भी चलती है। और मैंने हमेशा जिम्मेदारियों को चुना, कई बार अपने दिल के खिलाफ जाकर, कई बार खुद को तोड़कर। मैं कुछ पल के लिए चुप हो गया, फिर नीचे नजर गई और वहां लिखा था, लेकिन एक बात मैं पूरे यकीन से कह सकती हूँ, अगर मुझे दोबारा जिंदगी मिले तो मैं फिर तुमसे प्यार करूंगी और इस बार तुम्हारा हाथ कभी नहीं छोड़ूंगी। मेरी आंखें धुंधली हो गई। मैं आगे पढ़ने ही वाला था कि एक छोटी सी चाबी पत्र से नीचे गिर गई। उसके साथ एक और पर्ची थी। उस पर लिखा था, मेज की दराज खोलो। मैंने तुरंत दराज खोली। अंदर एक छोटी सी डिब्बी रखी थी। मैंने डिब्बी खोली और अगले ही पल मेरी सांसें थम गई, क्योंकि उसके अंदर वही सूखा हुआ गुलाब रखा था जो मैंने काव्या को पहली बार दिया था। 6 साल बाद भी उसने उसे संभाल कर रखा था। गुलाब के नीचे एक छोटा सा कागज था। मैंने उसे उठाया और उस पर लिखी आखिरी पंक्ति पढ़ी, जब भी तुम्हें मेरी याद आए तो इस टेप रिकॉर्डर को चला देना, मैं तुम्हें वहीं मिलूंगी। मेरे हाथ कांपने लगे। मैंने टेप रिकॉर्डर का बटन दबाया। कुछ सेकंड तक सिर्फ खरखराहट सुनाई दी, फिर वही आवाज गूंजी, वही आवाज जिसने 6 साल पहले मेरी दुनिया बदल दी थी, काव्या की आवाज। कैसे हो आरव? मैं वहीं बैठ गया। आंसू लगातार बह रहे थे। टेप में उसकी आवाज चलती रही, अगर तुम ये सुन रहे हो तो शायद मैं तुम्हारे सामने नहीं हूँ, लेकिन मैं चाहती हूँ कि तुम एक बात हमेशा याद रखना, कुछ लोग जिंदगी में साथ चलने के लिए नहीं आते, वे हमें बदलने के लिए आते हैं, हमें मजबूत बनाने के लिए आते हैं, हमें यह सिखाने के लिए आते हैं कि प्यार सिर्फ पाने का नाम नहीं होता। मेरी सांसें भारी हो गई। आवाज आगे बोली, मैं चाहती हूँ कि तुम अब आगे बढ़ो, मेरी यादों में रुकना मत, क्योंकि तुम्हारी जिंदगी अभी बाकी है, तुम्हारे सपने अभी बाकी हैं और सबसे जरूरी तुम्हारी मुस्कान अभी बाकी है। अब मैं खुद को रोक नहीं पा रहा था, आंसू लगातार बह रहे थे। फिर उसकी आवाज में हल्की सी हंसी सुनाई दी, वही पुरानी हंसी। और हाँ, अगर कभी रात के सन्नाटे में तुम्हें मेरी आवाज सुनाई दे तो डरना मत, क्योंकि वह तुम्हें रोकने नहीं, आगे बढ़ाने आई होगी। टेप धीरे धीरे बंद हो गया। कमरे में फिर सन्नाटा फैल गया, लेकिन इस बार वह सन्नाटा दर्द वाला नहीं था, वह सन्नाटा सुकून वाला था। पहली बार 6 साल बाद मुझे लगा कि मेरे दिल का एक अधूरा हिस्सा पूरा हो गया है। मैंने गुलाब को सीने से लगा लिया, आंखें बंद कर ली और मुस्कुरा दिया, क्योंकि आखिरकार मुझे समझ आ गया था, कुछ रिश्ते साथ रहने के लिए नहीं बनते, कुछ रिश्ते हमें बेहतर इंसान बनाने के लिए बनते हैं। और काव्या मेरी जिंदगी का वही रिश्ता थी। उस दिन मैं उस घर से अकेला बाहर निकला, लेकिन पहली बार मुझे अकेलापन महसूस नहीं हुआ, क्योंकि अब उसकी याद मुझे तोड़ नहीं रही थी, वह मुझे संभाल रही थी। और शायद यही सच्चा प्यार होता है, जिसमें इंसान चला जाता है लेकिन उसकी आवाज़ जिंदगी भर दिल में गूंजती रहती है। कभी कभी हमें ऐसे लोगों से मिलाती है जिन्हें हम पूरी तरह अपना नहीं बना पाते, लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि उनका प्यार झूठा था। कुछ लोग हमारी मंजिल नहीं होते, वे हमारे सफ़र का
सबसे खूबसूरत हिस्सा होते हैं, और जब हम उन्हें खो देते हैं तब समझ आता है कि सच्चा प्यार हमेशा साथ रहने का नाम नहीं, बल्कि हमेशा दिल में जिंदा रहने का नाम है।